मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हर्बल वे यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिटानी का सलाम। अल्लाह आपको खुश रखे। आजकल लाहौर में सर्दी बहुत है। सर्दी से बचने के लिए आप गर्म कपड़े पहने, सर्दी से बचने के लिए आप आग के करीब बैठे, अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। सर्दियों से बचने के लिए आप यखनी मुर्गी इस्तेमाल करें। नंबर 2, सर्दी से बचने के लिए आप सूप पिए। सर्दी से बचने के लिए आप गर्म फलों का इस्तेमाल करें। सर्दी से बचने के लिए 1 चिमचा सुबह निहार मुँह शहद का गर्म पानी में डाल के चाय की तरह चुस्कियाँ भरें। इंशाल्लाह आप सर्दी से महफूज रहेंगे। यही महीना जनवरी वाला सर्दी का है, आगे धूप निकल आएगी। अल्लाह आपको खुश रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद।